जहरीले कफ सिरप मामले में लगातार एक्शन जारी है। शेसन फार्मा कंपनी के मालिक एस रंगनाथन की गिरफ्तारी हो चुकी है और मामले को लेकर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा कि बच्चों की मौत पर बेहद दुख है, जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई तय है। अब तक मध्य प्रदेश में 23 लोगों की मौत हो चुकी है। 23 बच्चों की मौत के बाद अब ये मामला गंभीर बन चुका है। एक्शन में सरकार है, आपको बता दें, जहां पर एस रंगनाथन को, जो कोल्ड्रिप सिरप बनाने वाली कंपनी है, उसके मालिक को गिरफ्तार यहां पर कर लिया गया है। छिंदवाड़ा एसआईटी की ओर से यह गिरफ्तारी की गई है। एस रंगनाथन की गिरफ्तारी हुई और दूसरी ओर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का यह कहना है कि बच्चों की जो मौत हुई है उस पर दुख है और जो भी दोषी है उस पर कार्रवाई की जाएगी। दवाई के आधार पर जो बच्चों की दुखद मृत्यु हुई या वो बीमार हुए, इसके खिलाफ हमने तुरंत एसआईटी का गठन किया था और आज मुझे जानकारी दी गई कि हमारी पुलिस ने न केवल तमिलनाडु के अंदर उस दवा निर्माता को पकड़ा है, दबोचा है। ये बात वो बताती है जिसके कारण से हमारी सरकार इन कामों के कारण जानी जाती है, जो दक्षता के आधार पर होते हैं। दोषी कोई भी हो, हमारी सरकार उसको छोड़ेगी नहीं। जहाँ से मिलेगा वहाँ से पकड़ के लाएंगे, उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई करेंगे। ये हमारी सरकार का हमारी अपनी साख भी है और यशस्वी प्रधानमंत्री के आशीर्वाद से ऐसे किसी गलत काम को हम बर्दाश्त करने वाले नहीं हैं। और खासकर बच्चों के लिए तो हमारे लिए मन में संवेदना भी है। कोई भी अव्यवस्था या कोई व्यवस्था में कहीं कमी पाई जाएगी, हमारी सरकार उसी प्रकार से कठोर कार्रवाई करेगी। मैं एसआईटी के गठन के समय भी मैंने बोला था और आज मैं पुनः इस बात को दोहरा रहा हूँ कि दोषी कोई भी हो, हम उसको छोड़ने वाले नहीं।